दोस्तों पेरू नाम की एक कंट्री में माचू पिचू बोलकर एक सिटी है। ये सिटी टोटली अर्थक्वेक प्रूफ है। जी हाँ दोस्तों, तो अब आप सोचोगे कि कैसे कोई भी सिटी अर्थक्वेक प्रूफ हो सकती है। तो माचू पिचू एक बहुत ही एंशियंट सिटी है और उस टाइम पर उसे जो है ग्रेनाइट के स्टोन के ब्लॉक से बनाया था और उन ब्लॉक को जो है कनेक्ट करने के लिए बीच में कुछ भी यूज नहीं किया था और वैसे ही वो दो ब्लॉक ऑटोमेटिक कनेक्ट हो जाते थे। तो दोस्तों जब भी अर्थक्वेक आता था तो वो ब्लॉक जो है ऑटोमेटिकली मूव करते थे और अर्थक्वेक खत्म होने के बाद और अपने ओरिजिनल पोजीशन पर आ जाते थे। और इसलिए दोस्तों इस सिटी को अर्थक्वेक प्रूफ सिटी बोलते हैं। तो दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और इंस्टाग्राम पर देख रहे तो फॉलो करना मत भूलना।